Bismillahir Rahmanir Rahim. First year student. Today we discuss in Unit 2 vector equilibrium and a very important topic. That's my lecture number 5. The name of the topic is a product of vector. So this topic is very important for exam and for entry test. So let us start. Product of vector. The name of the topic is product of vector. So remember, vector algebra allow us two types of product. The first one is called scalar product, or another word that is called or a dot product. And the second one is a vector product, or another word that is called cross product. So we discuss one by one and then their characteristics. So first of all, we discuss scalar product or dot product. So what do you mean by scalar product or dot product? Definition. Of scalar product or dot product, remember when two vector is a multiply and as a result we get a scalar quantity is called scalar product or dot product. Mathematically, general scalar product can be written just like this: A vector dot B vector is equal to AB cos theta. Say that is my equation number 1, and that is the mathematical relation for scalar product or dot product. For example, in daily life, the scalar product or dot product example, when you can see two vector is multiplied and we can get a scalar quantity. So the first one is a work. So we know work is the dot product of force and a displacement, and here work is a scalar quantity. The second example is a power. So we know power is the dot product of force and a velocity. So force is vector, velocity is vector, but power is a scalar. The third one example, for example, electric flux. An electric flux is denoted by pi E, and that is equal to E dot A. Here E is a electric field intensity, and that is vector area. The fourth one example is a magnetic flux. Magnetic flux can be represented with a pi B, or it is equal to B dot A. Now B is called magnetic field strength, and that is vector area. The fifth one example is a kinetic energy is equal to half m v dot v. So all these examples show that two vector is multiplied and we get a scalar quantity. So that is called scalar product or a dot product. Now
we discuss characteristic. So characteristics of a scalar product are a dot product. So the first one is characteristic is a, remember, vector product obey which law? Commutative law. Vector product obey commutative law. For example, we write A dot B is equal to B dot A. So from this we know vector product is obey commutative law. इसके बाद हमारे पास जो second characteristic है वो हमारे पास है कि vector product obey which law? Associative law. For example, यहाँ पे देखिए M और N, हमारे पास कोई दो number है, तो मैं लिख सकता हूँ कि A dot B, अब इसे मैं इसको इस तरह भी लिख सकता हूँ कि M A dot what N B, मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ कि N A dot what M B. अब अगर हम यहाँ पे देखें, so M N कोई नंबर है. For example, यहाँ पे M हमारे पास है 2 और N हमारे पास क्या है 3. So A dot B is equal to what? That is M. M मेरे पास 2 है. 2A dot 3B. या अगर मैं इस तरह लिख लूँ कि N हमारे पास 3A dot what? 2B. तो हर हालत में अगर मैं देखूं 3 2s are 6 तो 6a dot b, 2 3s are 6a dot b या 3 2s are 6a dot b. सो इसको हम कहते हैं कि वेक्टर प्रोडक्ट ओबे एसोसिएटिव लॉ. अब इस फर्स्ट वन को हम प्रूव करते हैं कि वेक्टर प्रोडक्ट ओबे व्हिच लॉ? कमुटेटिव लॉ. तो इसके लिए कि वेक्टर प्रोडक्ट व्हिच ओबे व्हिच लॉ? कमुटेटिव लॉ. A dot B is equal to what? B dot A. तो यहाँ पे देखिए बच्चे, ये हमारे पास, for example, first one को हमने prove करना है कि vector product obey commutative law. ये हमारे पास, for example, ये क्या है? ये है vector A. और ये हमारे पास है vector B. अब अगर इस vector B को हम two component में resolve करें, यहाँ पे तो ये हमारे पास एंगल थीटा है, तो इसका जो एक कंपोनेंट है bx वो a पे आएगा एंड दैट इज माय by. तो इस डायग्राम के लिए विषय में लिख सकूंगा कि a dot b is equal to vector a and vector a multiply components of B on what? On A. तो यहाँ देखिए बच्चे, A dot B is equal to, यहाँ पे vector A का मतलब A और components of B का है BX. तो यहाँ पे A और BX हमारे पास बराबर होता है B cos theta. So A dot B is equal to what? A B cos theta. Say that is my equation number 1. अब अगर मैं इस डायग्राम को इस तरह ले लूं, देखिए, for example, अगर ये मेरे पास है vector B है और ये मेरे पास क्या है vector A है. अब अगर vector A को मैं component में resolve करूं, यहाँ पे कोई angle बनेगा, तो इसका एक component होगा AX और दूसरा होगा ए वाई. तो इस डायग्राम के लिए मैं लिख सकता हूं कि बी डॉट ए इज इक्वल टू वेक्टर बी मल्टीप्लाई कंपोनेंट्स ऑफ ए ऑन व्हाट? ऑन बी. तो बी डॉट ए इज इक्वल टू वेक्टर बी कंपोनेंट्स ऑफ ए एंड बी क्या है? दैट इज ए एक्स
So B dot A is equal to B, and that is what? A cos theta. So that is my equation number 2. If we compare equation number 1 or 2, comparing equation number 1 and 2, so we can get A dot B is equal to what? B dot A. अब ये इक्वेशन शो कर रहा है कि स्केलर प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट इज अ कम्यूटेटिव. तो इसके बाद हमारे पास स्केलर प्रोडक्ट या डॉट प्रोडक्ट की जो थर्ड कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि स्केलर प्रोडक्ट ओबे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ. तो हमारे पास बच्चे जो थर्ड इसकी कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि स्केलर प्रोडक्ट ओबे व्हिच लॉ? Distributive law. यहाँ पे देखिए बच्चे, for example, मैं लिख सकता हूँ कि a dot b plus c. अब अगर यहाँ पे देखे, तो हमारा ये a distribute हो गया, ये a है और ये क्या है c. तो मैं लिख सकता हूँ कि a dot b plus what? A dot c. So that is called distributive. For example, देखिए बच्चे, अब अगर यहाँ पे a मेरे पास इसकी value 2 है, ठीक है dot, ये मेरे पास 3 है और ये 5 है. तो यहाँ पे देखिए बच्चे, a की जगह अगर मैं 2 लिख लूँ, ये मैं 3 ले लूँ, plus a की जगह अगर मैं 2 लिख लूँ और c की जगह मैं 5 ले लूँ, तो यहाँ देखिए 5 और 3 8, so 8 2s are 16. यहाँ पे देखिए बच्चे, 2 3s are 6. And two fives are 10. So 16 is equal to what? 16. So ये show हुआ बच्चे कि scalar product obey which law? Distributive law. इसके बाद four number characteristic है कि scalar product is a parallelism. मतलब ये है कि अगर हमारे पास for example ये कहते बच्चे ये vector a है और ये हमारे पास क्या है वेक्टर बी है. तो अगर वेक्टर ए और बी देखिए इफ वेक्टर ए इज अ पैरेलल टू वेक्टर बी, सो यहां पे हमारे पास जो एंगल होगा वो कितना होगा 0 डिग्री होगा. सो देन ए डॉट बी किसके बराबर होगा? सो ए डॉट बी इज इक्वल टू ए बी कॉस 0 डिग्री. तो cos 0 डिग्री बराबर होते हैं बच्चे किसके? cos 0 डिग्री इज इक्वल टू 1. तो यहां पे a डॉट b इसके बराबर हुआ ab, सो a डॉट b इज इक्वल टू ab. तो यहां पे कैरेक्टरिस्टिक नंबर 4 में हम ये कह सकते हैं कि अगर वेक्टर ab के पैरेलल है तो इसके दरमियान एंगल क्या होगा? 0 होगा और a डॉट b बच्चे बराबर होगा किसके? ab के. इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर 5. कैरेक्टरिस्टिक नंबर 5 ए है, इसको हम कहते हैं ऑर्थोगोनैलिटी. ऑर्थोगोनैलिटी मिसाल के तौर पे देखिए बच्चे, इफ वेक्टर ए इज अ परपेंडिकुलर टू वेक्टर बी, तो यहां पे हमारा जो एंगल होगा वो कितना होगा? 90 डिग्री. सो देन a dot b हमारे पास बराबर होगा but a b cos 90 degree, और cos 90 degree बराबर होता है इसके बच्चे 0 के. so a dot b is equal to a b multiply 0, तो a dot b is equal to how much? That is 0. तो यहाँ पे ये चूंकि null vector है तो यहाँ पे आपने 0 लिखना है. तो अगर a और b आपस में परपेंडिकुलर है या ऑर्थोगोनल है तो यहां पे a डॉट b हमारे पास किसके बराबर है? 0 के. इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर 6. तो कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर 6 है एंटी पैरेललिज्म. मतलब इफ देखिए बच्चे, इफ 6 नंबर, इफ वेक्टर a इज अ anti-parallel to vector b, so then angle is a how much? Angle is
180 degree. So A dot B is equal to A dot B is equal to AB cos 180 degree. Remember, cos 180 degree is equal to how much? Minus 1. So A dot B is equal to minus AB. So ये शो कर रहा है कि अगर A और B आपस में एंटी पैरेलल हो, तो A dot B is equal to what? AB. इसके बाद बच्चे हम डिस्कस करेंगे कैरेक्टरिस्टिक नंबर 7. Remember, हमारे पास जो डॉट प्रोडक्ट होता है या यहाँ पे स्केलर प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम. मिसाल के तौर पे कोऑर्डिनेट सिस्टम यहाँ पे देखे बच्चे, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास है एक्स एक्सिस, ये हमारे पास है चलो वाई एक्सिस, एंड दैट इज माय व्हाट सेड एक्सिस. ये ओरिजिन है, दैट इज एक्स एक्सिस, दैट इज वाई एक्सिस, एंड दैट इज व्हाट जेड एक्सिस. अब एक्स इज बराबर है, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं आई यूनिट वेक्टर से, वाई को कहते हैं जे यूनिट वेक्टर से, और जेड को कहते हैं के यूनिट वेक्टर से. तो यहाँ पे बच्चे ये फॉर्मूले माइंड में रख के अगर हम लिख लें कि आई डॉट आई इज इक्वल टू 1, तो इसी तरह जे डॉट जे इज इक्वल टू 1, इसी तरह के डॉट के यूनिट वेक्टर इज इक्वल टू व्हाट 1. अब अगर हमसे कोई पूछे कि ये क्यू 1 के बराबर है, तो आई डॉट आई का मतलब ये है कि आई आई आपस में पैरेलल है, और पैरेलल में हमारे पास चूंकि डॉट प्रोडक्ट है, इसमें एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होता है कॉस थीटा. तो चूंकि कॉस 0 बराबर है 1 के, तो इसी वजह से आई डॉट आई जे डॉट जे के डॉट के किसके बराबर है 1 के. इसी तरह से देखे अगर मैं लिख लो कि एफ आई डॉट जे या जे डॉट के या के डॉट आई, तो ये सब किसके बराबर होगा 0 के. अब ये क्यों 0 के बराबर है, क्योंकि अगर हम यहां पे देखें तो आई और जे के दरमियान एंगल क्या है बच्चे 90, और डॉट प्रोडक्ट में हमारे पास जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होता है दैट इज कॉस थीटा, क्योंकि इसमें एंगल क्या है वो 90 आपस में परपेंडिकुलर है, सो कॉस 90 डिग्री इक्वल टू 0. सो इसी वजह से आई डॉट जे जे डॉट के डॉट आई किसके बराबर है 0 के, क्योंकि यहाँ पे आपस में परपेंडिकुलर है एंड कॉस 90 इक्वल टू 0. इसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसमें स्केलर प्रोडक्ट या डॉट प्रोडक्ट में हमारे पास एट कैरेक्टरिस्टिक्स है कि स्केलर प्रोडक्ट इज अ इटसेल्फ प्रोडक्ट. आखिरी कैरेक्टरिस्टिक इसमें ये है कि एट नंबर कि स्केलर प्रोडक्ट इज अ इटसेल्फ प्रोडक्ट. देखिए बच्चे, फॉर एग्जांपल हमारे पास वेक्टर ए है, और वेक्टर ए बराबर है ए एक्स आई यूनिट वेक्टर प्लस ए वाई जे यूनिट वेक्टर प्लस ए जेड के यूनिट वेक्टर. इसी तरह हमारे पास वेक्टर बी है, वो बराबर है बी एक्स आई यूनिट वेक्टर बी वाई जे यूनिट वेक्टर एंड बी जेड के यूनिट वेक्टर. देन वी फाइंड व्हाट वी फाइंड ए डॉट बी. सो यहां पे बच्चे देखे हमने लिखना है कि ए एक्स आई यूनिट वेक्टर प्लस ए वाई जे यूनिट वेक्टर, इसी तरह ए जेड के यूनिट वेक्टर. यहां पे बच्चे डॉट बी एक्स आई यूनिट वेक्टर प्लस बी वाई जे यूनिट वेक्टर प्लस बी जेड के यूनिट वेक्टर. तो अगर हम यहां पे देखे तो यहां पे बच्चे ये इससे मल्टीप्लाई करें, क्योंकि मैंने कहा कि सेल प्रोडक्ट इज इटसेल्फ प्रोडक्ट, मतलब स्केलर प्रोडक्ट इज इटसेल्फ. तो ए एक्स और ये हमारे पास होगा बी एक्स, यहां पे आएगा आई डॉट आई. सिमिलरली ये इससे करें तो यहां पे प्लस ए वाई एंड बी वाई, यहां पे ब्रैकेट में आएगा जे डॉट जे यूनिट वेक्टर.
इसी तरह प्लस ये इसके साथ करे तो ए जेड बी जेड यहाँ पे आएगा के डॉट के यूनिट वेक्टर। अब हम जानते हैं कि आई डॉट आई जे डॉट जे और के डॉट के किसके बराबर है वन के, तो ए एक्स बी एक्स प्लस ए वाई बी वाई यहाँ पे ए जेड प्लस वट बी जेड ए जेड एंड वट बी जेड। तो यहाँ इस इक्वेशन से ये साबित हुआ कि स्केलर प्रोडक्ट में हमारे पास होता है एक सेल्फ प्रोडक्ट, इसमें आई के साथ आई और जे के साथ जे। इसके बाद हम दूसरा डिस्कस करेंगे जिसकी टाइप है वो हमारे पास है बच्चे वेक्टर प्रोडक्ट आर अ क्रॉस प्रोडक्ट। तो यहाँ देखिए सेकेंड जो हमारे पास इसकी है वो है वेक्टर प्रोडक्ट आर क्रॉस प्रोडक्ट। अब यहाँ पे इसको भी हम देखिए बच्चे डिफाइन कर सकते हैं, इसकी जो डिफिनेशन है कि वेन टू वेक्टर इज अ मल्टीप्लाई एंड एज अ रिजल्ट वी गेट अ वेक्टर क्वांटिटी is called vector product or another word that is called what a cross product। तो यहां पर भी आपने definition में देखा कि हम हर हाल में दो vector multiply करके vector get करेंगे। अब mathematically यहां पर बच्चे इसका जो mathematical form है वो हमारे पास है, इसका जो mathematical form है वो है ए वेक्टर क्रॉस बी वेक्टर इज इक्वल टू ए बी साइन थीटा एन यूनिट वेक्टर। अब यहां पे जो ए बी साइन थीटा है ये शो कर रहा है मैग्नीट्यूड को, और यहां पे जो एन यूनिट वेक्टर है ये शो कर रहा है डायरेक्शंस को। तो यहां पे बच्चे मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन ये हमें देता है वेक्टर। अब हम डेली लाइफ से इसकी एग्जांपल लेते हैं, तो देखिए बच्चे फॉर एग्जांपल वेक्टर की प्रोडक्ट की जो डेली लाइफ में एग्जांपल है, फॉर एग्जांपल वन हमारे पास है एग्जांपल वो है टॉर्क। अब टॉर्क हमारे पास है ये क्या है, ये वेक्टर है, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ग्रीक वर्ड टॉर्क से, तो ये बराबर होता है आर क्रॉस एफ, फोर्स वेक्टर है, मोमेंट आर्म वेक्टर है, तो टॉर्क क्या है वेक्टर। तो इस मिसाल में हमने देखा कि दो वेक्टर मल्टीप्लाई होके उन्हें हमें क्या मिला है वेक्टर। तो सेकेंड एग्जांपल है वो हमारे पास है बच्चे एंगुलर मोमेंटम को हम रिप्रेजेंट करते एल से, और ये बराबर होता है आर क्रॉस पी। यहाँ पे पी हमारे पास है लीनियर मोमेंटम, ये है पोजीशन वेक्टर, और ये क्या है एंगुलर वेक्टर। तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि दो वेक्टर मल्टीप्लाई होके हमें वेक्टर मिलता है। थर्ड इसकी जो एग्जांपल है वो हमारे पास है बच्चे लॉरेंट फोर्स, तो लॉरेंट फोर्स को हम रिप्रेजेंट या मैग्नेटिक फोर्स करते एफ एम से, तो ये हमारे पास है वेक्टर। सो लुक बच्चे क्यू वी क्रॉस बी, अब ये वेलोसिटी है वेक्टर है, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ वेक्टर है। तो डेली लाइफ में मुझे बहुत से एग्जांपल आप देख सकते हैं जिसमें वेक्टर दो वेक्टर मल्टीप्लाई होके हमें वेक्टर देता है, तो दैट इज कॉल्ड वेक्टर प्रोडक्ट आर अ क्रॉस प्रोडक्ट। अब इसको इसके हम डिस्कस करेंगे बच्चे कैरेक्टरिस्टिक व्हाट इसके खसूसियात कैरेक्टरिस्टिक्स डिस्कस करेंगे वेक्टर प्रोडक्ट या क्रॉस प्रोडक्ट के। तो इसका जो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है वो बच्चे ये है कि वेक्टर प्रोडक्ट डू नॉट ओबे विच ला कमोटेटिव ला को ये ओबे नहीं करता। फॉर एग्जांपल यहां पे बच्चे ए क्रॉस बी
is not equal to B cross A. Question ye hai ki ye kiske barabar hai, to such that A cross B हमारे पास बराबर होता है किसके माइनस बी क्रॉस ए. अब हम इसको प्रूफ करेंगे. इसके प्रूफ ये है, देखिए बच्चे ये हमारे पास है, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक प्लेन है, ठीक है. अब यहां पे बच्चे देखिए ये हमारे पास है इसका वेक्टर ए और ये हमारे पास है इसका वेक्टर बी. अब यहां पे देखिए कोई एंगल बनता है थीटा, तो ये इसका क्या है नॉर्मल. फॉर एग्जांपल ये हमारे पास है n यूनिट वेक्टर. अब अगर ये हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज है तो ये हमारे पास ऊपर, और अगर क्लॉकवाइज है तो ये मेरे पास क्या होगा माइनस n. मिसाल के तौर पर देखिए बच्चे मैं इस पे अप्लाई कर रहा हूं राइट हैंड रूल. मेरा ये फॉर एग्जांपल रूल राइट हैंड रूल है. अब देखिए यहां पे अगर मैं इसको इस तरह करूं तो ये उंगली ये जो है ये मेरे पास वेक्टर ए है और ये मेरे पास वेक्टर बी है, तो यहां पे कोई एंगल थीटा बनता है और ये इसका क्या है इसका नॉर्मल है, तो नॉर्मल ये इसका रिजल्टेंट वेक्टर है. अब ये अगर हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज है तो एंटी क्लॉकवाइज के लिए हमारे पास फार्मूला होगा कि ए क्रॉस बी इज इक्वल टू व्हाट ए बी sin theta and unit vector. So that is my equation number one. That is for anti-clockwise. अगर मैं इसको इस hydrogen rule को नीचे की तरफ करूं तो अब normal मेरे नीचे है, तो that is my what clockwise. तो clockwise के लिए हमारा जो formula है वो है B cross A is equal to BA sin theta minus n unit vector. अगर मैं इन दोनों equation को compare करूं, so comparing equation number 1 and 2, we get A cross B is equal to minus B cross A. So यहां बच्चे ये show कर रहा है कि they have the same magnitude but opposite direction. So cross product do not obey commutative law. इसके बाद इसकी characteristic number 2 है और वो है बच्चे कि वेक्टर प्रोडक्ट ओबे एसोसिएटिव लॉ. कैरेक्टरिस्टिक नंबर 2 है कि वेक्टर प्रोडक्ट ओबे व्हिच लॉ एसोसिएटिव लॉ. फॉर एग्जांपल देखिए mn मेरे पास कोई से दो नंबर है, तो मैं लिख सकता हूं कि a क्रॉस b इज इक्वल टू m a वेक्टर मल्टीप्लाई एन बी वेक्टर, या मैं इसको इस तरह भी लिख सकता हूं कि एन ए वेक्टर मल्टीप्लाई एम बी वेक्टर. थर्ड कैरेक्टरिस्टिक बच्चे इसका है वो ये है कि वेक्टर प्रोडक्ट ओबे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ. पिछला डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को भी ये ओबे करता है. फॉर एग्जांपल देखिए बच्चे ए वेक्टर क्रॉस बी प्लस सी, तो मैं इसको लिख सकता हूं यहां पे ए डिस्ट्रीब्यूट होता है कि ए क्रॉस बी प्लस व्हाट ए क्रॉस सी. अब फोर्थ नंबर कैरेक्टरिस्टिक्स इसका ये है, कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर 4 वो है कि इफ वेक्टर ए इज अ ऑर्थोगोनल टू बी का मतलब है परपेंडिकुलर. सो यहां पे एंगल होगा 90. सो देन हमारा जो ए क्रॉस बी होगा दैट इज इक्वल टू ए बी साइन 90 डिग्री एंड यूनिट वेक्टर. अब हम जानते हैं बच्चे कि ए क्रॉस बी इज इक्वल टू ए बी और साइन 90 डिग्री बराबर होते हैं किसके 1 के, तो यहां पे हो गया इन यूनिट वेक्टर. सो विद द हेल्प ऑफ दिस फार्मूला वी हैव टू फाइंड ए क्रॉस बी इफ ए इज अ परपेंडिकुलर टू बी. इसके बाद हमारा जो फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक है, कैरेक्टरिस्टिक नंबर 5 ऑफ वेक्टर प्रोडक्ट. देखिए इफ
criteria number 5, if vector A is a parallel, is parallel to B, so then angle is a 0 degree, so A cross B is equal to AB sine 0 degree and unit vector. And we know sine 0 degree is equal to 0. So A cross B is equal to how much? That is 0. Iske baad characteristic number 6 hai, which is ki if a vector A is a anti-parallel to B vector. So then angle is a 180 degree. So my A cross B is equal to how much? AB sine 180 degree. Sine 180 degree again is what? 0. So A cross B is equal to 0. So yahan pe ye baat sabit ho gayi hai ki agar hamare paas angle 0 ho ya 180 ho, so dono mein A cross B hamare paas kya hota hai? 0. Iske baad hai vector products in a component form. Aaj hum start karenge 6 number characteristics. So vector product in a Cartesian coordinate system. Dekhiye, for example, ye hamare paas hai x axis, ye hamare paas hai y axis, aur ye kya hai? Z. To ye x ko hum represent karte I unit vector se, isko hum karte j unit vector se, aur isko hum karte k unit vector se. So yahan pe isme mind mein rakhe ho che ke I unit vector cross I unit vector, j cross j unit vector and k cross k unit vector is equal to what? A 0. ये भी 0 के बराबर है और ये भी क्या है? 0 के बराबर, क्योंकि ये आपस में पैरेलल है और पैरेलल में एंगल क्या होता है? 0 डिग्री. और sin 0 डिग्री होचे बराबर है 0 के. सो इसी वजह से अगर हम यहां पे देखें तो हमारा हर एक कंपोनेंट बराबर है किसके? 0 के. लेकिन अब क्वेश्चन ये प्रोड्यूस होता है कि इस वेक्टर प्रोडक्ट में I क्रॉस J, इसी तरह J क्रॉस K, इसी तरह K क्रॉस I, ये हमारे पास किसके बराबर है? तो चूंकि ये वेक्टर है और वेक्टर में हम स्टडी करते हैं क्लॉकवाइज रोटेशन और एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन. सो एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन हमारे पास होता है पॉजिटिव और क्लॉकवाइज रोटेशन हमारे पास होता है नेगेटिव. लेकिन आसानी के साथ समझने के लिए हम एक टेक्निक यूज करते हैं और उसको मैं कहता हूं व्हील. फॉर एग्जांपल देखियो छे, ये हमारे पास क्या है? चलो ये हमारे पास एक व्हील है. अब ये और ये देखे, अब ये हमारे पास I है यूनिट वेक्टर, ये हमारे पास है J यूनिट वेक्टर और ये हमारे पास क्या है? K यूनिट वेक्टर. तो दो किस्म के रोटेशन हम लेते हैं. एक हम लेते हैं एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन और सेकंड हम लेते हैं क्लॉकवाइज रोटेशन. व्हाट? क्लॉकवाइज रोटेशन. सो एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन एंड क्लॉकवाइज रोटेशन. अब यहां पे अगर हम देखें I क्रॉस J हमारे पास उसे किसके बराबर है? K के. तो यहां पे मैं लिख सकता हूं कि I क्रॉस J इज इक्वल टू K यूनिट वेक्टर. सिमिलरली J क्रॉस K किसके बराबर होगा? तो J क्रॉस K इज इक्वल टू व्हाट? I यूनिट वेक्टर. इसी तरह से K क्रॉस I किसके बराबर है? तो K क्रॉस I यूनिट वेक्टर इज इक्वल टू व्हाट? J. अब अगर मैं क्लॉकवाइज जाऊं तो J क्रॉस I हमारे पास बराबर होगा माइनस K यूनिट वेक्टर. सिमिलरली K क्रॉस J हमारे पास बराबर होगा माइनस I यूनिट वेक्टर और इसी तरह I क्रॉस K हमारे पास बराबर है माइनस J यूनिट वेक्टर. तो ये समझना बहुत ही इजी है. इसी तरीके से हमने इस पे न्यूमेरिकल करनी है. अब इसका जो लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है वो है बच्चे
vector products in a component form. So characteristics यहाँ पे जो last है वो हमारे पास है vector product in which form? In a component form. In a components form. देखिए बच्चे for example a vector हमारे पास बराबर है वो है a x a unit vector इसी तरह a y j unit vector इसी तरह a z k unit vector इसी तरह b vector हमारे पास बराबर है b x a unit vector plus b y j unit vector plus b z k unit vector and we find what was she a cross b तो इसके लिए हमने रूल जो अप्लाई करना है सॉल्यूशन वो हमारे पास है रूल ऑफ व्हाट डिटरमिनेंट डिटरमिनेंट का रूल ये है बच्चे कि ये हमारे पास क्या है डिटरमिनेंट्स है अब हमारे पास एक है आई दूसरा है जे और तीसरा क्या है के अब ये देखिए ये बच्चे हमारे पास है ए एक्स ये हमारे पास है ए वाई और ये हमारे पास क्या है ये है ए जेड इसी तरह दैट इज माय बी एक्स That is my BY plus minus plus. यहां से सेपरेटर को ओपन करें तो यहां पे I unit vector AY BY AZ BZ इसी तरह हमारे पास माइनस J जो है वो है AX, BX, AZ, BZ और इसी तरह प्लस के हमारे पास है बच्चे व्हाट प्लस के AX, BX, AY एंड BY अब देखिए इस I यूनिट वेक्टर ये बच्चे हमारे पास होगा AY, BZ, माइनस BY, AZ इसी तरह माइनस J, AX, BZ, माइनस BX AZ इसी तरह प्लस के होगा AX BY माइनस BX AY तो ये देखे बच्चे इसी तरह हमने डिटरमिनेंट को क्या करना है सॉल्व करना है सो थैंक यू स्टूडेंट्स